हमजा भाई बहुत शुक्रिया, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं और हम फ्री में एंजॉय कर रहे हैं। कहाँ से हैं आप? मैं भी कतर से ही। ये पाकिस्तान में कहाँ से? पाकिस्तान, डीजी खान। आप हमजा भाई? बस फिर तो नज़दीक दे थी क्यों थी सराय की बोल गिंदो ना। अच्छा अच्छा। कतर की में कोई बिजनेस टूर पे आए हो कि कतर? कतर तो मैं वैसे वहाँ सेकंड थर्ड ठीक है। अच्छा, कनेक्ट I was taking a picture of myself. Okay, you. Good one. All this time, maybe 100 meters. Okay. All this time. Yeah. ये गुल नूर कह रहे थे ना जी, नाम इसका गुल नूर या नूर गुल, गबलन में। और ये तकरीबन 200 किलोमीटर दूर है जी अपना बाकू से। ये गबलन का इलाका है और ये नूर गुल की लेक है, पहाड़ हैं। और ये हमजा भाई भी हमारे साथ हैं मुल्तान से, और हमजा भाई कश्ती चला रहे हैं। और ये लोई भाई भी हैं हमारे साथ जॉर्डन से। ही इज़ वर्किंग हार्ड। आई एम थैंकफुल टू मिस्टर हमजा। Maybe this boat sound is coming in your mobile. Yeah. Wait, one minute.